बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाड़ी के इंजन को ठंडा करने के लिए लिक्विड कूलिंग सिस्टम का यूज़ किया जाता है। इस सिस्टम में इंजन में पानी सर्कुलेट होता है जिससे इंजन ठंडा रहता है। लिक्विड कूलिंग सिस्टम के कंपोनेंट में रेडिएटर, रेडिएटर कैप, रेडिएटर फैन, रिजर्व टैंक, वाटर पंप और थर्मोस्टेट है। ये सब कंपोनेंट गाड़ी के कूलिंग सिस्टम में अहम किरदार अदा करते हैं। अगर इनमें से एक कंपोनेंट भी प्रॉपर काम नहीं करेगा तो इंजन के कूलिंग सिस्टम में प्रॉब्लम आएंगी। इंजन में पानी की सर्कुलेशन के लिए वाटर पंप का यूज़ किया जाता है। आज की इस वीडियो का टॉपिक है वाटर पंप। इस वीडियो में हम वाटर पंप की वर्किंग, लोकेशन, सिम्टम्स और फॉल्ट कोड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। जानेंगे अगर वाटर पंप खराब होगा तो चेक इंजन ऑन होने पर कौन से डाटा ट्रबल कोड्स जाहिर होंगे और इन डाटा ट्रबल कोड्स के पॉसिबल काजेज़ क्या हो सकते हैं। ये सब डिटेल में डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। सबसे पहले वाटर पंप की लोकेशन के बारे में जानते हैं। तो वाटर पंप आपको गाड़ी में इंजन की फ्रंट साइड पर टाइमिंग बेल्ट या सुपर टाइन बेल्ट से कनेक्टेड मिलेगा। वाटर पंप का पर्पस इंजन में पानी सर्कुलेट करके इंजन को ठंडा रखना है। वाटर पंप की वर्किंग की बात की जाए तो वाटर पंप को पुली की हेल्प से इंजन से कनेक्टेड किया जाता है। जब इंजन स्टार्ट होता है तो बेल्ट के जरिए पुली रोटेट करती है। वाटर पंप में इम्पेलर लगा होता है। पुली रोटेट करने के साथ इम्पेलर भी रोटेट करता है। जब इम्पेलर रोटेट करता है तो इंजन में पानी सर्कुलेट करता है जिससे इंजन ठंडा रहता है। बात की जाए वाटर पंप की वजह से गाड़ी में जाहिर होने वाले सिम्टम्स की, तो वाटर पंप की वजह से जाहिर होने वाले सिम्टम्स में नंबर 1 चेक इंजन लाइट का ऑन होना, नंबर 2 इंजन का ओवर हीट होना, नंबर 3 हेड गैस्केट का जलना, नंबर 4 इंजन कंपार्टमेंट से नॉइस का आना वगैरह वाटर पंप के ख़राब होने को इंडिकेट करता है। अगर लिक्विड कूलिंग सिस्टम में खराबी होगी तो चेक इंजन ऑन होने पर P0217 फॉल्ट कोड जाहिर होगा जिसका मतलब इंजन ओवरहीटिंग है। तो इस फॉल्ट कोड के पॉसिबल काजेस की बात की जाए तो इनमें वाटर पंप का ख़राब होना या वाटर पंप का लीक होना, ड्राइव बेल्ट का लूज होना या ड्राइव बेल्ट का टूट जाना वगैरह इस फॉल्ट के जाहिर होने की वजह बन सकता है। ये सब डिटेल थी वाटर पंप के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। फॉर मोर वीडियोज़ लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब माई चैनल।